तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने एलईडी बल्ब को सही कर सकते हैं घर में। जी हाँ, अगर आपका भी बल्ब खराब हुआ है एलईडी का, तो अब आप उसको घर में ही रिपेयर कर सकते हैं और आपको 1 रुपये भी लगाने की जरूरत नहीं है और एक गारंटेड सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसको कैसे सही करेंगे ये आज आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर दोस्तों अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि आप अपने पैसे बचाएं और अपने दोस्तों और अपने परिवारजनों के भी पैसे बचाएं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आपको कैसे आप अपनी एलईडी बल्ब को सही कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको प्रूफ करने के लिए कि ये एलईडी बल्ब खराब है, मैं आपको चला के दिखाता हूँ कि एलईडी बल्ब जो है नहीं चल रहा है और बिल्कुल खराब हो चुका है। तो दोस्तों ये मैंने पावर सप्लाई में डायरेक्टली लगा रखा है। अगर आप इस काम को अपने घर पे कर रहे हैं तो बहुत संभल के कीजिएगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड काम है और आपको नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कैसे जल रहा है, ये बहुत ही हल्का हल्का जल रहा है और बिल्कुल कभी जल रहा है कभी नहीं जल रहा है। तो दोस्तों ये जो बल्ब है हमारा खराब हो चुका है, और अगर आपका बल्ब बिल्कुल भी नहीं जल रहा, बिल्कुल भी नहीं जल रहा, तब भी यही ट्रिक आपको काम करनी है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में और बताते हैं आपको कि कैसे आप इस बल्ब को सही कर पाएंगे। दोस्तों इस काम को करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए। बेसिकली आपको ये बल्ब खराब बल्ब चाहिए और साथ में इसको रिपेयर करने के लिए आपको चाहिए या तो सोल्डरिंग आयरन, या आपके पास एक एक्स्ट्रा और चीज़ होनी चाहिए, वो है मल्टीमीटर। अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तब भी आप इसको रिपेयर कर पाएंगे, वो मैं आपको बता दूंगा कैसे आप उसको कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों खोलते हैं पहले सबसे पहले बल्ब को और देखते हैं कि बल्ब के अंदर क्या चीज़ हो सकती है जो कि खराब होती है। तो दोस्तों इसको खोलने के लिए या तो अपने नेल्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई चाकू है, शार्प एज नाइफ है, उसको ऐसे करके खोल सकते हैं, ये लॉक्ड होता है ऊपर। या फिर आप कोई भी स्क्रू ड्राइवर का यूज़ कर सकते हैं, उसको खोल सकते हैं। तो दोस्तों मैं तो इसको ऐसे ही खोलने की कोशिश करते हैं और फटाफट से इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने पेचकस की मदद से इसको खोल लिया है और इस कैप को रख देते हैं साइड में, क्योंकि इसको बाद में बंद करने के हमारे काम आएगी, तो संभाल के रख लीजिए। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने अब कुछ एलईडीज़ दिख रही हैं। यहाँ पे ऑलमोस्ट 9 एलईडीज़ होंगी आपके इसमें, और आप लोग गिन सकते हैं यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो दोस्तों 9 एलईडीज़ इसके अंदर लगी हुई हैं और आपको इसके अंदर देखना है कि खराबी क्या है। तो दोस्तों खराबी हो सकती है दो चीज़ों में। पहली चीज़ है आपकी एलईडी कोई ख़राब हो जाएगी, क्योंकि अगर एक भी एलईडी ख़राब हो जाएगी तो एलईडी का जो बोर्ड है ये चलना बंद हो जाएगा। उसका कारण एक है कि ये जो एलईडीज़ हैं सारी सीरीज़ में लगी हुई हैं, जिसकी वजह से एलईडी आपकी जल नहीं पाएगी। सेकंड चीज़ होती है दोस्तों, जो इसके नीचे जो सॉकेट लगा हुआ है, अगर मैं आपको खोल के दिखाऊं तो इसके नीचे जो आपका जो पूरा इसका फंक्शनैलिटी लगी हुई है, पीछे पीसीबी लगी हुई है, वो भी हो सकता है इसका ख़राब हो। दोस्तों अगर वो ख़राब है तो वो आपको रिपेयर करना पड़ेगा, वो अलग काम है। बट 90% ऑफ द टाइम जो मैं आपको बता रहा हूँ वही चीज़ ख़राब होगी, वो है दोस्तों एलईडी। जी हाँ, इसकी एक ना एक एलईडी ख़राब होगी, जिसकी वजह से आपकी ये पूरी जो लाइट है चल नहीं पा रही। तो दोस्तों चलिए इसको फटाफट से दोबारा से होल्डर में लगाते हैं और देखते हैं इसको पावर सप्लाई देखें कि कहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है। तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए कौन सी एलईडी खराब है और कौन सी एलईडी खराब नहीं है, हमें एक्चुअली ये पता लगाना है। और जैसे ही हमें पता लग जाएगा कौन सी एलईडी खराब है, हम उसको उठा के हटा देंगे और उसका रिप्लेसमेंट लगाएंगे। तो दोस्तों उस चीज़ के लिए हमें सबसे पहले एलईडी चेक करनी पड़ेगी कि कौन सी एलईडी खराब है, और उस एलईडी को चेक करने के लिए मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। तो दोस्तों उसके लिए मुझे तरीके के लिए दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो मैं मल्टीमीटर का यूज़ करूं या फिर एक वायर का यूज़ करूं, ताकि मैं उसकी कॉन्टिन्यूटी चेक कर पाऊं। बट दोस्तों जैसे कि मैं बताया आपको सीरीज़ में लगा हुआ है, तो मुझे कॉन्टिन्यूटी चेक करने के लिए, और ये एलईडी है तो उसकी कॉन्टिन्यूटी चेक करने के लिए मुझे इसको पहले पावर सप्लाई में लगाना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपका इसकी कॉन्टिन्यूटी चेक कर पाऊंगा। दोस्तों फटाफट से इसको पहले होल्डर में लगा देते हैं। दोस्तों ये बिजली मतलब जो है एसी करंट है और हाई वोल्टेज है, तो प्लीज़ बहुत ध्यान से करें एक सारा काम। और अगर आप छोटे हैं तो किसी बड़े की देखरेख में करें, या फिर ना करें और बड़े को करने दें। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पे लगा दी है और ये अभी हल्की हल्की ग्लो हो रही है। जैसे कि मैं बताया था आपको कि कई बार ये हल्की हल्की ग्लो होती है और कई बार नहीं होगी, वो एलईडी खराब की वजह से हो सकता है। तो दोस्तों इसको फटाफट से चेक करने के लिए मैंने यहाँ पे मल्टीमीटर रखा हुआ है। मल्टीमीटर से चेक करके दिखाता हूँ मैं आपको कि कैसे हम इसको चेक कर सकते हैं। दोस्तों मल्टीमीटर को सबसे पहले आपको लगाना है कॉन्टिन्यूटी पे। आपके यहाँ पे कॉन्टिन्यूटी आपके पास बटन होगा, वहाँ पे आप कॉन्टिन्यूटी पे लगा लीजिए। उसके बाद लगाना है आपको 2 तार, और 2 तार को कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों हर एलईडी के आपको उसके प्लस और माइनस पे इसको लगा के देखना है और चेक करना है कि ये क्या आपका चल रही है या नहीं चल रही।
जैसे कि आप देख रहे हैं कि कंटिन्यूटी इसकी सही है। दोस्तों जैसे ही जो खराब एलईडी होगी और उस पर आप लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली उसी वक्त ये ग्लो करने लग जाएगी आपकी एलईडी। आप लोग दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ये वाली जो एलईडी है बिल्कुल भी ग्लो नहीं कर रही और ये थोड़ी काली भी हो रखी है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो ये वाली एलईडी है ये भी काली हो रखी है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जो एलईडी काली हो रखी होती है वो एक तरीके से सिम्टम है कि वो एलईडी खराब हो चुकी है। तो अगर दोस्तों अगर आपकी दो एलईडी खराब हैं और अगर आपकी एक एक करने के बाद जंपर लगा के देखने के बाद भी अगर आपको नहीं दिख रही कौन सी एलईडी खराब है तो आपको दो दो में ट्राई करना चाहिए और सबसे पहले उसमें ट्राई करना चाहिए जहां पे आपको पता है कि काली पड़ी हुई है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे क्या ट्राई कर रहा हूँ, मैं यहाँ प्लस लगा के और मैं यहाँ पे आप लोग दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एलईडी जल चुकी है। ये देखिए मैं दोबारा से दिखाता हूँ आपको एक बार। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जल रही है जैसे ही मैं इसको लगा रहा हूँ। तो इसका मतलब मेरी ये एलईडी और ये एलईडी दोनों खराब हैं। तो दोस्तों अब मुझे इन दोनों एलईडी को हटाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि इनको सही कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले इनको हटाने के लिए मैं आपको बता देता हूँ। हटाने के लिए सबसे पहले आप इसको पावर सप्लाई से हटाइए, नहीं तो आपको करंट का झटका लग सकता है। दोस्तों पावर सप्लाई से हटाने के बाद थोड़ी देर वेट कीजिए। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी भी थोड़ी थोड़ी ग्लो कर रही है। और इसको हटाने के लिए अब आपको क्या यूज़ करना है, अब आपको एक स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करना है और उस वाली एलईडी के ऊपर आपको स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा प्रहार करना है, वार करना है, ताकि ये उतर के आ जाए। देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने उतार दी है, आपको पास से भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये एलईडी उतार दी और नीचे मुझे पूरा सर्किट सा दिखना स्टार्ट हो गया है। सिमिलरली जो ये वाली खराब है इसको भी मैं उतार दूंगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये दोनों एलईडी उतार दी हैं क्लियरली। और अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे लगाना है जंपर। जंपर दोस्तों कुछ नहीं होता है, एक तार का टुकड़ा होता है या फिर अगर आप चाहें तो सोल्डरिंग से पूरा इतना लंबा उसको कनेक्ट कर सकते हैं ताकि दोनों पॉइंट कनेक्ट हो जाएं। और दोनों पॉइंट कनेक्ट होने के बाद हमारा जो फ्लो है सर्किट का वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा और आपकी सारी एलईडीज जो बची हुई हैं 7 एलईडीज वो आपकी जल जाएंगी। तो इसको करने के लिए आपको सोल्डरिंग आयरन की मदद लेनी पड़ेगी और सोल्डरिंग आयरन को हम लोग फटाफट से गर्म कर लेते हैं और दिखाते हैं आपको जंपर कैसे लगाना है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि आप लोग तार से भी जंपर बना के कनेक्ट करके देख सकते हैं, कनेक्टिविटी देख सकते हैं कि कैसी कनेक्टिविटी है। तो आपको एक चाहिए नॉर्मल सी तार और आपको जैसे आपने वहाँ पिन चेक करी थी वैसे ही अब यहाँ पे भी आप इसको चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये जल रही है। तो दोस्तों ऐसे करके आप इसको इजीली चेक कर सकते हैं अगर आपके घर में मल्टीमीटर नहीं है तो। दोस्तों सोल्डरिंग के लिए सबसे पहले आप इसको यहाँ पे थोड़ा सा टिन लगा लीजिए। दोस्तों इतना छोटा कनेक्शन है कि आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ टिन से ही सारा काम बना सकते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों हमने सिर्फ और सिर्फ टिन लगा दिया है और टिन लगाने से ही हमारा काम बनता हुआ मुझे दिख रहा है। तो अभी एक बार हम लोग दोबारा से इसको कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारा काम बना है कि नहीं बना, नहीं तो फिर हम लोग इसके ऊपर तार का जंपर बनाएंगे। तो दोस्तों लगा देते हैं इसको वापस अपने सर्किट में। और दोस्तों देख सकते हैं आप लोग हमारा काम बन गया है और हमारी लाइट जो है जल रही है बहुत बढ़िया तरीके से। इसको हटा देते हैं नहीं तो आपकी आंखें खराब हो सकती हैं। तो दोस्तों इस काम को करने के लिए जब भी आप इस काम को करें याद रखिए कि आप एक तो अपने आंखों पे गोगल्स जरूर पहने ताकि ये जो आंख में चुभती है लाइट उससे आप बच सकते हैं। तो दोस्तों अब हमारा ये जो काम कंप्लीट हो गया, अब हमें इसके अंदर कुछ करने की जरूरत नहीं है, हम लोग डायरेक्टली इस कैप को बंद कर देंगे और लाइट को एंजॉय करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं हम लोगों ने कैप बंद कर दी डायरेक्टली और अब हम लोग लाइट को एंजॉय कर सकते हैं।
दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।